नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त आर के और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आर के बाइक हॉस्पिटल, जिसमें मैं आज आपको अपने वर्कशॉप में आई हुई रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350 बाइक जो कि BS4 बाइक है, उसका मैं आज आपको क्लच का जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कैसे करें इसकी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और स्किप ना करें और वीडियो को बारीकी से देखें। और हो सके तो मित्रों अपना यूट्यूब चैनल आर के बाइक हॉस्पिटल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लास्ट में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई भी नई वीडियो की जानकारी आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद। वीडियो को अंत तक जरूर देखें।